क्या आपने कभी ऐसा त्योहार सुना है जो सिर्फ प्रकृति को धन्यवाद देने के लिए मनाया जाता हो? उड़ीसा की डोंगर या कोंध जनजाति का न्याके त्योहार बिल्कुल ऐसा ही है। इस त्योहार में सबसे पहले उगाई गई फसल को भगवानों को चढ़ाया जाता है। ये लोग मानते हैं कि जब तक फसल को देवी देवताओं का आशीर्वाद नहीं मिलेगा तब तक उसे खाना पाप है। न्याके में पूरा गांव इकट्ठा होता है। पारंपरिक नृत्य और गीतों से माहौल जीवंत हो उठता है। ये सिर्फ एक त्योहार नहीं बल्कि प्रकृति और इंसान के बीच गहरे रिश्ते का जश्न है। क्या हमें भी अपनी प्रकृति को ऐसा सम्मान देना नहीं चाहिए?